और आज मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लाया हूँ। उसके ऊपर जो मैंने आपको पहले दिखाई थी JBL Flip 3 के ऊपर वाटर प्रूफनेस, और आज कुछ नया है। आज मैं आपको Flip 3 और Flip 5 का कंपैरिजन दिखाऊंगा। चलिए। फ्लिप 3 और एक है मेरे पास फ्लिप 5। अब फ्लिप 3 के बारे में तो जानते ही होंगे, क्योंकि मैंने पहली वीडियो बनाई थी इसका वाटर टेस्ट करके दिखाया था कि ये वाटर प्रूफ है या नहीं है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ पर जाकर देख लेना। और ये है आज मेरे पास फ्लिप 5, जैसे कि आप देख रहे हो। तो आज मैं इन दोनों का साउंड कंपेरिजन करके दिखाऊँगा। फ्लिप 3 में आपको मिल जाता 16 वोट का स्पीकर और आपको फ्लिप 5 में मिल जाता 20 वोट का स्पीकर। और बात करें प्ले टाइम की, तो इसमें आपको 10 आवर का प्ले टाइम मिल जाएगा फ्लिप 3 में, और फ्लिप 5 में मिल जाएगा आपको 12 आवर का प्ले टाइम। बात करते हैं इसकी फ़ीचर्स की, तो इसमें आपको पावर ऑफ बटन मिल जाएगा, ब्लूटूथ पेयरिंग मिल जाएगा और फ्लिप 5 की ब्रांडिंग मिल जाएगी। और यहाँ पे आप बैटरी शो होती है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसमें टाइप C देखने को, जो काफ़ी अच्छी बात है। और ये है इसमें प्ले पॉज बटन और उसको वॉल्यूम अप और डाउन, और ये मिलता है इसमें एक्स्ट्रा फीचर। इससे आप मतलब आपके पास दूसरा JBL स्पीकर है तो आप एक एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसको इससे कनेक्ट कर सकते हो, दोनों एक साथ बजा सकते हो। और बात करते हैं इसकी फैब्रिक की, जो इसके ऊपर चढ़ी हुई है, ये फैब्रिक काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है फ्लिप 3 में JBL की ब्रांडिंग। और यहाँ पर बात करें इसके फ़ीचर्स की, इसमें आपको ऑन ऑफ बटन मिल जाएगा और आपको यहाँ पर बैटरी परसेंटेज देखने को मिल जाएगी। और इसमें आपको मिल जाता है माइक्रो USB पोर्ट, जिसमें टाइप C नहीं है। और इसमें मिल जाता है आपको 3.mm जैक। और इसमें मिलते हैं आपको ब्लूटूथ पेयरिंग के लिए, वॉल्यूम अप डाउन के लिए, प्ले पॉज के लिए। दुख की बात यह है इसमें एक्स्ट्रा एडवांस फीचर नहीं है जो आपको फ्लिप 5 में मिलता है, जैसे कि हम किसी और JBL को कनेक्ट करके बजा सके। तो अब करते हैं इन दोनों का साउंड कंपैरिजन। Is that light work with the bass on the track, on my face in the back like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple miles slide around like the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes in the front all the way to the back. Didn't even get to cross. Didn't even get to cross.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. ये आपको मैंने दिखाया फ्लिप 3 और फ्लिप 5 का साउंड कंपैरिजन करके, और मुझे ज़्यादातर उसमें जो बेस के अकॉर्डिंग आपको चाहिए तो आपको फ्लिप 5 परचेज़ करना चाहिए। आपको नॉर्मल बेस और नॉर्मल क्वालिटी चाहिए तो आपको फ्लिप 3 को परचेज़ करना चाहिए। और बात रही परचेज़ करने की, अगर आपका बजट है 5000 या 6000 के अराउंड तो आप बाय कर सकते हो फ्लिप 3, और आपका बजट इससे ज़्यादा है तो आप परचेज़ कर सकते हो फ्लिप 5 एक्स्ट्रा वॉल्यूम और एक्स्ट्रा साउंड के साथ और एक्स्ट्रा बेस के साथ में। तो यही थी आज की वीडियो, और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए।